Hello guys, so I am in Hanoi today and I am planning to visit one of the famous tourist place over here, which is a train street area. So we rented a bike and which is a very cheap over here. So it's a narrow area, narrow street है जहाँ से train pass करती है और यहाँ के locals ने they have opened the shops and restaurants inside their houses only. So it's like a business. So it says कि दिन में 2 बार train यहाँ से pass करती है. तो चलो देखते हैं कब आती है train. And I met some locals over here. They are very friendly and nice. भाई स्कैम है ये पूरा का पूरा एरिया, बहुत बड़ा स्कैम है, कुछ नहीं है। हम लोग यहाँ पे 6 बजे के आए हुए हैं और ये लोग बोल रहे हैं कि ट्रेन 6:30 आएगी, फिर उसके बाद बोल रहे हैं 7:30 आएगी, उसके बाद बोल रहे हैं 8 बजे आएगी, 8:30 करते करते अभी 9:30 हो चुके हैं ऑलमोस्ट। तो 9:30 हो चुके हैं, अभी तक ट्रेन नहीं आएगी। पूरा का पूरा स्कैम है यार। इनको ये जानबूझ के हमें पहले तो टाइमिंग नहीं बताएंगे कितने बजे ट्रेन आती है और इंटरनेट पे भी गलत लिखा हुआ है, सो डोंट ट्रस्ट देम। और अभी तक लेट्स सी कि कब तक आ रही है, मतलब हम लोग कुछ ना कुछ इनकी शॉप से बाय करें। अगर वंस अवर ड्रिंक्स अब फिनिश या खाना फिनिश होता था, ये हम बाहर निकाल देते कि भाई जाओ, क्योंकि पुलिस आ जाती है, वो बोलती है कि नहीं नहीं अभी चलो चलो चलो। तो धीरे धीरे खाओ हुआ है ट्रेन से। तो अभी हमने इनकी लोकल करेंसी में 1 लाख रुपया खर्च दिया है इस ट्रेन के चक्कर में। इफ यू कैन सी एट द बैक एवरीबडी इज सिटिंग एंड वेटिंग फॉर द ट्रेन। चलो गाइस, ट्रेन तो आ गई फाइनली। सो नोट डाउन कर लो, आती है ट्रेन, इससे जल्दी नहीं आती। एम फालतू में जल्दी आके इट्स जस्ट लाइक वेस्टेज ऑफ टाइम फॉर एवरीबॉडी। एंड डोंट बिलीव ऑन द लोकल्स ओवर हियर, दे डोंट टेल यू द एग्जैक्ट टाइम and not even the internet gives you the exact time when the train comes. They do not charge any entry ticket over here, it's free. It's just that you have to buy any drink or eat something over here, the restaurants which lie on this street. So this was it. See you. So guys, अभी हम लोग ट्रेन स्ट्रीट एरिया से निकल के अभी हम लोग एक इंडियन रेस्टोरेंट हमने लोगों ने फाइंड आउट किया है, तो हम लोग वहाँ आ गए क्योंकि हमें प्योर वेजिटेरियन खाना था और कुछ नहीं, यहाँ पे सब मिक्स है, पॉर्क, चिकन, बीफ, एवरीथिंग इज मिक्स। सो वी वांटेड टू फाइंड समथिंग प्योर वेज। तो हमें एक अनम रेस्टोरेंट मिला है जो कि साउथ इंडियन रेस्टोरेंट है। वेरी नाइस टेस्टी, वेरी नाइस फूड, खाना खाया। एंड उनका जो साउथ इंडियन डिश है, इडली सांभर डोसा, इट्स फैंटास्टिक। आई मस्ट रिकमेंड यार, आना यहाँ। केस इफ़ यू आर इन वियतनाम, यू कैन जस्ट हैव द फूड फ्रॉम हेयर। भूखे मरने से अच्छा तो यहाँ पे कुछ खा तो सकोगे एटलीस्ट। So अभी हम लोग वी आर गोइंग बैक टू द होटल एंड देन इट्स ऑल डन फॉर द डे।